तो हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज हम लोग जा रहे हैं टाइगर हिल, तो बने रहे हमारे ब्लॉग के साथ। मस्त ऑफिस है। मैं कौन ऑफिस उधर है ना। ओके और अभी सुबह का बज रहा है 9। नहीं पाऊंगा। करना तो करना। अरे नीचे का देखो, मतलब बहुत ऊपर है। चल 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 चल। तो रांची नगर निगम देख लो। रांची नगर निगम, रांची नगर निगम तो देख लीजिए। वीआईपी होटल से भी मस्त रांची का नगर निगम। और 1-2 किलोमीटर बचा है, पहुंच जाएंगे। और इधर अरे ये तो तेरे दोस्त का गाड़ी है। पेट्रोल पंप, इसको एक पेट्रोल भरवाना होगा। हमसे क्या कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तुरंत करना। पेट्रोल भरवा और खूब चलाओ। जिसके पास गाड़ी है वो चलाएगा ही, और जिसके पास नहीं है क्या करे। वही तो साइकिल में ना जाएगा, समझा करो यार। ये आर्मी कैंप है शायद। और कितना दूर है नहीं पता। और इस साइकिल साला खरीदने गए थे हम। बोलता है इस साइकिल बेचाओ नहीं है। हम बोले नहीं, हमको चाहिए ये साइकिल। हमको लगा 10 रुपये डाल के चलाओ। देखते हैं तो बोलता है ऑनलाइन पेमेंट। हट तेरी तो घंटा पेमेंट। आने टाइम यही होटल में आएंगे खाने। जरूरी नहीं है। Body Road. चालू है।
पूरा वाह, ऐसा जिन जगह चाहिए जंगल, कितना मस्त जगह, जंगल पूरा हरियाली। तो देखिए, कमेंट करिए कौन कौन आया है। वैसे कमेंट है नहीं कोई करता है। ओहो, ये तो आर्मी वाला है। आगे ना देगा बे, खाली और मांझी पार्क कर दिया है। आगे ना देगा तब टाइगर हिल आगे पड़ेगा ना। अभी थोड़ा सा और दूर है। वाह, जाने का पहुंच गए हैं आप लोग। जा रहे हैं। ऊपर दिखा के जाएंगे। लोग आए थे टाइगर हिल और आज टाइगर हिल बंद है, सिर्फ संडे खुलेगा। तो हम लोग के साथ तो हो गया, अब क्या कर सकते हैं, अब घर जा रहे हैं। तो फिर चलो अब संडे को आते हैं, मिलते हैं। डाल देना, रोने वाला इमोजी। बहुत
जिया धड़क धड़क जिया धड़क धड़क जिया धड़क धड़क जाए इश्क इबादत खुद मेरी ज़रूरत अभी हम लोग जा रहे हैं धीरे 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 हम लोग तो जा रहे हैं धीरे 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 हम लोग धीरे धीरे जा रहे हैं हम लोग के साथ हो गया कांड है हम लोग गए थे तो टाइगर हिल वहाँ जाके उड़न बज रहा है कुछ पता नहीं आदत गया उधर हमको लगता है रोड तो खोया है पूरा गीला है रोड ये बिग बाजार मैक्स